एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल लाइफ इज़ ब्यूटीफुल और मैं हूं आपकी फ्रेंड शुभ्रा। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गई हूं एक प्रोडक्ट रिव्यू की वीडियो। तो आज मैं एक्चुअली नायका से मैं 2 प्रोडक्ट की मैं ऑनलाइन शॉपिंग की है, जो आज आपके सामने मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूं और उसकी रिव्यू भी देने वाली हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे आपको हेयर ऑयलिंग के वीडियोज़ के अलावा प्रोडक्ट रिव्यू वीडियो, डेली ब्लॉग्स और भी कई सारे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं मेरी आज की वीडियो। तो नायका से मैंने एक्चुअली 2 कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट की ऑर्डर किया था। तो नायका से मैंने ये 2 चीज़ मैंने ऑर्डर किया था, जो आज ही डिलीवरी बॉय ने आके दिया है। मैंने जिस डेट उन लोगों ने बोला था, जिस डेट में डिलीवरी होने वाली है, बिल्कुल उसी डेट में डिलीवरी हुआ है मेरी इस 2 प्रोडक्ट की। तो चलिए देख लेते हैं कि इसके अंदर कौन सी प्रोडक्ट है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं ओपन कर रही हूँ ये वाला। तो यहाँ पे एक्चुअली मैंने आईलाइनर पैलेट की मैंने ऑर्डर की थी, जो अभी आप पहुँचा है। इससे आपको पता है आईलाइनर लगा सकते हैं आप इस तरह से आँखों के यहाँ बैठा के। इसको खोल के देख लेते हैं। या इस तरह से आप लगा सकते हो आईलाइनर, इस तरह से। तो एक्चुअली मुझे आईलाइनर लगाते हुए काफ़ी प्रॉब्लम होती है। आप लोगों को जैसे पता है, मैं ज़्यादा मेकअप नहीं करती हूँ, लेकिन कभी कभी आईलाइनर लगाना भी अच्छा लगता है। लेकिन जब भी मैं ऐसे कोशिश करती हूँ आईलाइनर लगाने की, तो थोड़ा सा ठीक ठाक नहीं होता है। तो मैंने इसके लिए ये प्रोडक्ट की मैंने ऑर्डर दी थी। तो यहाँ पे कट करनी होगी। ये एक आईलाइनर है, पेंसिल आईलाइनर। इस तरह की आईलाइनर मेरे पास नहीं थे, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था और वो आप पहुंचा है। ये है LA कलर्स आईलाइनर है, लिक्विड आईलाइनर है ये। इसको भी मैं ऑर्डर की थी। और ये आईलाइनर पैलेट, इसको भी मतलब मैं ये 2 अपने जस्ट आँखों के लिए मैं इसको लगा सकती हूँ। ये थी मेरी आज की 2 प्रोडक्ट जो मैंने नायका से ऑर्डर किया था। आई थिंक आपको आज की मेरी जो ये रिव्यू वीडियो है अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।